हेलो दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे कोरेक्स टीएक्स सिरप के बारे में। इसका यूज़ ड्राई कफ में होता है। और आपको सोर थ्रोट है, गले में दर्द है और खांसी है, सूखी खांसी है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये आप वेट कप में यूज़ नहीं कर सकते। ये ओनली और सूखी खांसी के लिए, केवल सूखी खांसी के लिए। इसका यूज़ आप बड़ों में 10 ml और 5 साल से ऊपर 5 ml दिन में 3 बार या 4 बार कर सकते हैं। बड़ों में भी इसका डोज रहेगा 10 ml दिन में 3 से 4 बार। तो खांसी में इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। एक बार आप इसका यूज़ ज़रूर करें। थैंक यू। मिलते हैं अगली वीडियो में।